हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ Asus Zenfone Max Pro M1 को। तो मैंने इसको फ्लिपकार्ट से खरीदा है 11,000 रुपये में। तो जैसे कि देख रहे हैं बॉक्स पूरा सील पैक है। इसको मैंने अभी भी ओपन नहीं किया है। तो चलिए आपके सामने ही अभी ओपन करूँगा और देखूँगा बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है और कैसे मोबाइल परफॉर्म करता है। तो चलिए मैं इसका सील को ओपन कर लेता हूँ। तो देख रहे हैं ब्लू कलर का बॉक्स है और जैसे ही बॉक्स को ओपन करता हूँ एक प्लास्टिक का बबल्स में आता है। तो इसको मैं हटा देता हूँ। जैसे ही हटाया देखिए यहाँ पे लिखा रहा है Asus Zenfone Max Pro M1 और बॉक्स के पीछे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे सभी डिटेल लिखा गया है। और सबसे खास बात है इसमें 5000 mAh का बैटरी है और 6 इंच का फुल HD का डिस्प्ले है। ठीक है, तो चलिए अब बॉक्स को ओपन करके देखते हैं। तो एक प्लास्टिक का रैपर है तो इसको ओपन कर लेता हूँ मैं पहले। तो देखिए ओपन हो चुका है। तो कुछ इस तरह का बॉक्स में आता है। तो चलिए इसको अब ओपन करते हैं। तो ओपन करने का फॉर्मूला है इस तरह, आपको स्लाइड कर लेना है। तो जैसे ही ओपन करेंगे आपको एक पैकेट मिलेगा। इसको ओपन करते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या मिलता है। तो जैसे ही ओपन करता हूँ देखिए यहाँ पे आपको मिलता है सिम रिजेक्टर टूल। तो देखिए कुछ इस तरह का सिम रिजेक्टर टूल है जो कि बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो अभी मैं इसको साइड में कर देता हूँ और देखता हूँ क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही ओपन करेंगे देखिए यहाँ पे सब फ़ोन का डिटेल लिखा गया है और ये कुछ मैनुअल है। ठीक है, ये कुछ मैनुअल है और कुछ पेपर्स है। तो ये कोई काम का नहीं है। तो चलिए इसको मैं साइड में कर देता हूँ। अब जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे है हमारा मेन फ़ोन। तो कुछ इस तरह का प्लास्टिक का बैग में आ रहा है। तो बहुत ही प्रीमियम फील हो रहा है। तो चलिए इसको मैं अभी साइड में रख देता हूँ और देखता हूँ बॉक्स में क्या क्या है। तो जैसे ही ओपन करते हैं इसको तो देखिए यहाँ पे आपको मिलता है एक एडाप्टर जो कि चार्जिंग एडाप्टर है। तो कुछ इस तरह का Asus का ब्रांडिंग है यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं इसका रेटिंग कितना है, फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है या नॉर्मल चार्जर है। तो जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे आउटपुट 5 वोल्ट और 2 एम्पियर है। तो यानी ये नॉर्मल चार्जर है, कोई फास्ट चार्ज नहीं है। ठीक है, तो इसको साइड में कर देता हूँ। और ये रहा डाटा केबल जिसके मदद से आप चार्ज कर सकते हैं। ठीक है, और ये रहा हमारा मैक्स बॉक्स जो कि हमारा म्यूजिक सुनने का एक्सपीरियंस को 1.7 टाइम इंक्रीज कर देगा। तो कुछ इस तरह का बॉक्स दिख रहा है, पूरा ही कार्डबोर्ड का बना है। तो कुछ इस तरह का सेटिंग करना है, आपको इस तरह ऊपर की तरफ उठाना है और यहाँ पे आपको आपका मोबाइल सेट करना है। ठीक है, तो चलिए इसको भी मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। अब देखते हैं अपना मेन कंटेंट। तो बॉक्स में और कुछ भी नहीं है। तो चलिए अब मोबाइल देखते हैं। तो ये रहा हमारा Asus Zenfone Max Pro जो कि बहुत ही प्रीमियम दिखता है। तो चलिए अब इसको ऑन करके मैं दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पे मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा रहा है पावर्ड बाय एंड्रॉयड Asus। तो फ़ोन ऑन हो चुका है। तो चलिए अब मैं इसको सेटिंग कर लेता हूँ। तो वाईफाई मांग रहा है, अभी मैं इसको स्किप कर देता हूँ। ठीक है, टाइम जोन पूछ रहा है, इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। तो देखिए अब आपको यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेट करने को बोला है, पिन दे रहा है। तो चलिए मैं फिंगरप्रिंट को सेट कर लेता हूँ। तो आपको एक पैटर्न देना है, तो मैं पैटर्न दे देता हूँ। तो कुछ सिंपल पैटर्न देता हूँ मैं। उसके बाद फिंगरप्रिंट देना है। तो चलिए देखिए कंप्लीट हो चुका है। अब नेक्स्ट कर देता हूँ मैं। तो प्रोटेक्ट योर फोन, नेक्स्ट। ओके, कंप्लीट सेटिंग, डन। तो फ़ोन ऑन हो चुका है। तो चलिए अब फ़ोन का पूरा डिज़ाइन देख लेता हूँ, उसके बाद आपको मैं दिखाता हूँ। तो फ़ोन के इस साइड की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है पावर बटन और यहाँ पे आपको मिलता है वॉल्यूम रॉकर की। ठीक है, और इस तरफ देखेंगे तो पीछे की तरफ आपको मिलता है डुअल कैमरा का सेटअप और आपको मिलता है फ्लैश लाइट और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है और यहाँ पे Asus का ब्रांडिंग दिया गया है। और देखिए यहाँ पे आपका डिज़ाइन देखेंगे तो पूरा मेटल का डिज़ाइन है और यहाँ पे देखिए बहुत ही प्रीमियम फील हो रहा है। और इस साइड की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है सिम ट्रे जो कि आपका डुअल सिम सपोर्ट करेगा प्लस माइक्रो SD कार्ड भी सपोर्ट करेगा। और ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है नॉइस कैंसिलेशन का माइक। देखिए यहाँ पे माइक दिया गया है।
और नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है 3.5 ऑडियो जैक और एक माइक्रोफोन मिलता है, USB चार्जिंग पोर्ट मिलता है और यहाँ पे मिलता है आपका स्पीकर, ठीक है। और सामने की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेल्फी कैमरा और सभी LED नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है, ठीक है। तो कुछ इस तरह का डिजाइन है। तो चलिए फ़ोन को मैं फिंगरप्रिंट की मदद से ओपन करता हूँ, देखता हूँ फिंगरप्रिंट कैसे फर्स्ट होता है। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ फिंगरप्रिंट पे, तो देखिए थोड़ा स्लो हो रहा है। चलिए फिर एक बार ट्राई करके देखता हूँ। देखिए 1 सेकंड के जैसे स्लो हो रहा है। देखिए ये देखिए मैंने टच किया, ओपन हुआ, मतलब 1 सेकंड लेट है, ठीक है। तो फिंगरप्रिंट थोड़ा स्लो है, जो कि बाद में अपडेट की मदद से सही हो जाएगा। तो इसमें आपको फेस अनलॉक का भी सपोर्ट मिलेगा, तो इसको अपडेट करना है, उसके बाद फेस अनलॉक का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब देखते हैं फ़ोन का कैमरा कैसा है। तो यहाँ पे आपको कैमरा पे क्लिक किया, तो चलिए एक पिक्चर लेके मैं आपको सैंपल दिखाता हूँ, अलाउ कर देता हूँ। तो कैमरा में आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलता है, तो कैमरा के लिए मैं आपको एक डिटेल वीडियो दूंगा, तो उसके लिए आप जरूर से वेट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अभी मैं एक सैंपल आपको दिखा देता हूँ। फोकसिंग बहुत फास्ट हो रहा है और बहुत ही अच्छा है। तो देखिए पिक्चर का क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। चलिए और एक पिक्चर लेके देखता हूँ। तो देखिए फोकसिंग बहुत ही बढ़िया हो रहा है। देखिए पिक्चर का क्वालिटी बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो मैं आपको इसका डिटेल में रिव्यू दूंगा, तो उसके लिए आप जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसका मैं बहुत सारा रिव्यू देने वाला हूँ इस मोबाइल का, तो इसके लिए आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए पोर्ट्रेट मोड में लेके देखता हूँ मैं। देखिए पीछे की तरफ आपका ब्लर हो जा रहा है, तो बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस है। तो इसके लिए मैं आपको डिटेल में वीडियो बना के दूंगा, तो उसके लिए जरूर सर्च कीजिए। तो इसमें चलिए और देखता हूँ बाकी क्या क्या है। तो इसमें आपको एंड्रॉइड ऑडियो आउट ऑफ द बॉक्स मिलता है। तो जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ पे एंड्रॉइड ऑडियो 8.1 आउट ऑफ द बॉक्स मिलता है आपको, तो बहुत ही बढ़िया है। तो आपको इसमें एंड्रॉइड का सभी अपडेट मिलेगा, एंड्रॉइड टीवी मिलेगा आपको इसमें, तो कोई टेंशन नहीं है, आराम से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए और कुछ देख लेते हैं क्या क्या मिल रहा है। तो इसमें सेटिंग में देखिए सभी गूगल का ऐप दिया गया है, और इसमें आपको आसूस का गो टू पे मिलता है, और भी कुछ ऐप्स जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, आपको मैसेंजर सब प्रीलोडेड दिया गया है। और इस मोबाइल का टच बहुत ही अच्छा है और बहुत ही स्मूथ है, ठीक है। टच में कोई भी इशू नहीं है, बहुत परफेक्ट काम कर रहा है। और इस मोबाइल में आपको डुअल वोल्टी प्लस माइक्रो एसडी का सपोर्ट मिलेगा, तो उसको भी मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। और इस मोबाइल में सबसे खास बात है, इसमें 5000 mAh का बैटरी है। जी हाँ दोस्तों, इसका बैटरी के मदद से आपको 2 दिन तक चार्ज मिलेगा। और आपको मैं बैटरी का टेस्ट भी करके दिखाऊंगा, तो सब टेस्ट आपको मैं दिखाऊंगा इसी चैनल पे। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि वीडियो आते ही आपको अपडेट मिल जाए। और इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लो।